अशरफुल मशरूबात यानी कि चाय का मज़ा हमेशा पहाड़ों में या दोस्तों के दरमियान आता है। और हमारे साथ ये सारे लोग मौजूद हैं, इनके दरमियान चाय बना के पीने का मज़ा, बल्कि कुक सब ये हैं, वाह, इनको और कोई कुकिंग नहीं आती, चाय अच्छी बना लेते हैं। इसके नंबर रोटी भी गर्म करके और सालन भी गर्म करके मैंने दिया है, लेकिन ये भूल जाते हैं बहुत जल्दी, ये इनमें खासियत है। बिल्कुल, हम लोग सारे चाय पी रहे हैं, लेकिन जो चाय नहीं पी रहे वो क्या पी रहे हैं ये देख सकते हैं आप। भाई आप क्या पी रहे हैं? सर मैं कहता हूँ कि कौन इतनी तरद्दुद करे, पर डायरेक्ट दूध पियो बस।